वालेकुम दोस्तों, मैं आप सबको बताऊंगा कि हम किसी भी आवाज़ को इको में कैसे तब्दील कर सकते हैं। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके, और लाइक और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू। मेरा फेवरेट ऐप काइनी मास्टर। सबसे पहले हम काइनी मास्टर को ओपन करेंगे। काइनी मास्टर में न्यू प्रोजेक्ट ओपन करेंगे। न्यू प्रोजेक्ट के अंदर हम वो वीडियो एंटर करेंगे जिसका हमने इको बनाना है। इसको चेक कर लेते हैं इको है या नहीं है। पहले अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आप सबको बताऊंगा कि हम किसी भी आवाज़ को इसके अंदर इको नहीं है। अगर हम इसको इको करते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हम वीडियो के ऊपर प्रेस करेंगे। प्रेस करते ही कट के ऑप्शन पे हमने क्लिक करना है जहाँ पे कैंची बनी हुई है। इसमें ऑप्शन है एक्सट्रैक्ट ऑडियो के नाम से, इसको हमने क्लिक करना है। एक लेयर निकल के आ गई है नीचे, वॉइस की अलग हो गई है, वीडियो अलग हो गई है। तो हम अगर इसको हम प्ले करते हैं तो को में कैसे तब्दील कर सकते हैं। कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। आपने करना क्या है, इस लेयर पे क्लिक करना है ऑडियो की, और लेफ़्ट हैंड पर 3 डॉट्स हैं, इस पे आपने क्लिक करके डुप्लीकेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। ये 2 लेयर हो गई, आपने एक बार फिर कर लेना है। ये 3 हो गई। अब क्या करना है, आपने इन 3 लेयरों को अलग अलग थोड़ा सा गैप दे देना है। ऐसा ही। तो हम किसी भी आवाज़ को कैसे कर सकते ऐसे तो आपको जितना इको चाहिए हो उसके मुताबिक आप सेटिंग कर लीजिएगा। मैं आप सबको बताऊंगा कि हम किसी भी आवाज़ को कैसे कर सकते हैं। सबसे तो इसके अलावा अगर किसी भाई दोस्त को एडिटिंग सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हुए मसला होता है, फॉर एग्ज़ाम्पल सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर लेते हैं और नीचे वाटर मार्क रह जाता है काइनी मास्टर का या पावर ट्रैक्टर का या वीवा कटर का, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई हुई है। मैं उस वीडियो का लिंक इस की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप काइंडली उसको देखकर